नमस्कार। आज का हमारा विषय है खांसी। जरा सा ठंडा पानी पीते ही या कुछ तला हुआ खा के पानी पी लिया तो खांसी हो जाती है। तो आज हम सबसे पहले लेंगे, एकदम अभी आपके गले में थोड़ी खराश शुरू हुई है, गला खराब है और थोड़ी सी खांसी शुरू हुई, तो उसको आप गर्म पानी पी के भी ठीक कर सकते हैं। गर्म पानी में थोड़ा सा शहद डाल के पी लेंगे तो उससे भी आपको लाभ होगा। लेकिन उसके बाद है आप ये मुलैठी, हम लेंगे मुलैठी। ये देखिए मुलैठी है, ये लकड़ी होती है, मधुकाष्ठी भी इसको बोलते हैं। थोड़ा ये चरचरी होती है और मीठी भी होती है। उसके साथ लेंगे हम ये 5-6 काली मिर्च के दाने, 5 या 6 काली मिर्च। उसके बाद है मिश्री, ये देखिए इसको कुंजा मिश्री भी बोलते हैं, सफ़ेदी क्रिस्टलाइन फॉर्म में होती है, धागे वाली मिश्री। ये मिश्री लेंगे हम। हमने क्रिस्टल वाली जो चीनी जैसी होती है वो वाली मिश्री नहीं लेनी है, ये धागे वाली मिश्री हमने, कुंजा मिश्री भी इसको कहते हैं, ये हमने लेनी है। तो ये टुकड़ा, मुलैठी का टुकड़ा, 5-7 काली मिर्च और मिश्री का 2-4 टुकड़े मिश्री के, ये हम ऐसे लेंगे। और इनको लेके हमने मुंह में रख के और धीरे धीरे चूसना है। वरना मैं आपको ये भी बता देती कि आप इसको पीस के और पानी से निगल लीजिए, लेकिन वो आपको लाभ नहीं करेगा। प्रॉब्लम हमारे गले में है। पहले गले में लगाने की दवा भी दी जाती थी। तो हम इसे जब धीरे धीरे चूसेंगे, मुंह में घुमाते रहेंगे, तो थोड़ी सी गले में जलन जैसी होगी। उससे हमें, क्योंकि मिर्च है इसमें, इसीलिए साथ में मिश्री भी हम देते हैं, तो उसके साथ धीरे धीरे जब हम चूसते हैं तो जो जलन होती है उससे नहीं घबराना है। वो जलन ही गले के बैक्टीरिया को मार रही है, इन्फेक्शन है। डॉक्टर बोलते हैं ना आपके गले में इन्फेक्शन हो गया है, तो वो धीरे धीरे जब हम चूसते हैं, या चूसने वाली जैसे गोलियां भी दी जाती हैं, तो उससे हमारा गला ये ठीक होता है। अब मुलैठी के होते हैं इतने मोटे मोटे टुकड़े, ये देखिए। तो बच्चे पूछते हैं कि इतनी मोटी नहीं खानी है। देखिए, उसको काटने की मैं आपको विधि भी बता देती हूँ। तो ये आप ऐसे मुलैठी लेंगे, ऐसे पीस तो आपको मार्केट में मिल जाएंगे, और ये ऐसे चक्कू रख के आप, ये बेलन या कुछ भी हो, बेलन तो सबके घर में ही होता है। तो अगर हम इसको देखिए, ये ऐसे, ये देखिए छोटे छोटे टुकड़े ऐसे ही आप इसके करके रख लीजिए। ये देखिए बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े हो गए। केवल दिन में 3 बार 5-6 काली मिर्च, मुलैठी का टुकड़ा और मिश्री। शुगर वालों को मिश्री नहीं लेनी है, तो हम चूसेंगे तो हमारा गला एक ही दिन में आप पाएंगे कि आपको 50 से 60% आपकी खांसी और गला ठीक। 2-3 दिन चूस लीजिए, सुबह दोपहर शाम किसी टाइम भी ले लीजिए। खाली पेट का ऐसा इसका कोई चक्कर नहीं है, खाना खाने के बाद भी जब मर्जी आप ये ले सकते हैं। दूसरी प्रॉब्लम है कि आपका गला बिल्कुल चोक हो गया है। कई मेरी क्लासेस में लोग आते हैं, आवाज नहीं निकल रही है, तो उनका गला बिल्कुल बंद हो गया है। कई बार आपने बुखार हुआ, आपने बहुत सारी दवाएं खाई, तो उन दवाओं की खुश्की से भी गला चोक हो जाता है, आवाज़ ही नहीं निकल रही है। तो उस कंडीशन में हमने क्या करना है, एकदम तुरंत आराम के लिए मैं अभी आपको इसके लिए एक दूसरा उपचार बताती हूँ। शुरू कर दूँ वो तो आपका खांसी के लिए ही दूसरा उपचार है। ये आप 2 लहसुन की कलियां ले लीजिए, 2 लहसुन, जनरल नॉर्मल वाले जो हैं वो लहसुन ले लिए हमने, और ये गैस जला ली हमने, और इनको चिमटे में पीछे से पकड़ के और भूनना है। ये देखिए, ये आप 2 लहसुन, मात्र 2, केवल 2 लहसुन आपने ऐसे भूनने, छिलके समेत भून रही हूँ। देखिए, मैं जो लहसुन की पूंछ की साइड से पकड़ के चिमटे से मैंने इसको भूना है। मैं प्रॉपर आपको दिखा रही हूँ ताकि आप कोई गलती ना करें। ये हमने लहसुन भून लिए हैं। अब ये पहले वाला मेरा ठंडा हो गया है, और इसको हम छील लेते हैं। ये देखिए, ये थोड़ा गर्म है अभी, और इसमें ये मैं काला नमक लेती हूँ, और थोड़ा सा काला नमक लगा के आप, ये दूसरा भी ठंडा हो गया। देखिए, दूसरे को भी केवल 2 लहसुन खाने से आप खा के देखिए, और देखिए जो आप सब्जी में डाल के खा रहे हैं वो अलग है, और ये 2 लहसुन आपने, और इनको आप
खा लीजिए। एकदम खाते ही खांसी में आपको तुरंत आराम होगा। तो ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।